गाइस, मैं हूं ज्योति आसवाल एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में अनबॉक्स करने वाली हूं 5 फीट का बेबी पिंक कलर का टेडी बियर जो कि इसके अंदर है। मैं आपको इसे अनबॉक्स करके दिखाऊंगी, बताऊंगी कि इसकी फर क्वालिटी कैसी है, ये कितने का है और सबसे स्पेशल इसकी हाइट कितनी है। सो लेट्स स्टार्ट इट्स अनबॉक्सिंग। रहा मेरा बेबी पिंक कलर का 5 फीट का टेडी जो कि इतना बड़ा है। मैं आपको अभी इसकी हाइट भी दिखाऊंगी, पर बात कर लेते हैं पहले इसकी फर क्वालिटी के बारे में। तो इसका फर आप देख सकते हो बहुत ही फरी सा है ये वाला, और इसका नोज़ यहाँ पर प्लस फैब्रिक है और ये है कॉटन का फैब्रिक जिसके अंदर रुई भरी हुई है बॉ बनाने के लिए। और ये देख लीजिए हाथ पैर वगैरह बिल्कुल सही है और यहाँ पर पूरा चैन दिया हुआ है ताकि यदि आपको इसे धोना हो तो आप आराम से इसके अंदर की रुई वगैरह निकाल करके इसका कवर आराम से खींच सकें। तो खींचने में भी इसको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी क्योंकि बेबी पिंक कलर है तो हो सकता है बहुत जल्दी गंदा हो जाए यदि आप अपने बच्चों को गिफ्ट करते हैं तो, क्योंकि बच्चे हैं खेलेंगे तो गंदा होगा ही, और गंदा होगा तो खींचना आपको ही पड़ेगा, तो टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। अब मैं आपको इसे खड़ा होकर के दिखा देती हूँ कि ये कितने हाइट का आता है। मेरी हाइट है 5.5 फीट की और ये टेडी है 5 फीट का, यानी कि मेरे से थोड़ा छोटा है। तो देखते हैं वाकई में छोटा है या नहीं है। ये देखिए ये टेडी इतना बड़ा है, लगभग मेरे गले जितना आ रहा है। मेरा सर दिख रहा होगा आपको, और बाकी इस टेडी ने कवर कर लिया है। टेडी की विड्थ भी काफ़ी अच्छी खासी है, आपको मैं नहीं देख रही होंगे इसके पीछे, मतलब मेरे बॉडी आधे से ज़्यादा। और इसका विड्थ वगैरह देख लीजिए, आगे पीछे सब कुछ बिल्कुल परफेक्ट है। आप इसे अपने बच्चों को गिफ्ट कर सकते हैं, अपनी बहन को गिफ्ट कर सकते हैं, या फिर आपकी गर्लफ्रेंड है तो उसे भी गिफ्ट कर सकते हैं। किसी भी लड़की को ये बेबी पिंक कलर का टेडी बहुत पसंद आने वाला है क्योंकि लड़कियों का फेवरेट पिंक कलर होता है, सो इसलिए। और अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। होप गाइस आपको ये टेडी बियर बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको ये टेडी बियर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, एंड कमेंट मुझे जरूर से बताइए कि आप टेडी बियर को ले रहे हो या नहीं, और ले रहे हो तो किसे देने वाले हो। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।